यूट्यूब मशहूर होने के बाद भूत और पप्पू को फिल्म का ऑफर मिला। डायरेक्टर बोला, भूत जी आपको डराना नहीं, बस कैमरे में मुस्कुराना है। भूत बोला, मुस्कुराना मेरा स्पेशल इफेक्ट है। फिल्म का नाम रखा गया भूतिया हीरो। पहले ही दिन मूवी हिट हो गई। लोग बोले, इतना क्यूट भूत पहली बार देखा। अब भूत टीवी, टेक्नोगोस्ट एंड फिल्म तीनों जगह सुपरहिट और भूत हर जगह कहता, डरना नहीं, हंसना सीखो, यही असली हॉरर है। अब तो सब्सक्राइब कर दो।